गुड इवनिंग एवरीवन, वेलकम टू प्री फाइट पॉडकास्ट फॉर UFC 258, कमारू उस्मान वर्सेस गिलबर्ट बर्न्स। फॉर दोज हु डोंट नो, कमारू उस्मान एंड गिलबर्ट बर्न्स वेर टीममेट्स फॉर अ लॉन्ग टाइम। जब उस्मान राइज हो रहा था उसके करियर में, वन ऑफ हिज ट्रेनिंग पार्टनर्स वॉज गिलबर्ट बर्न्स, एंड वो टाइम पे गिलबर्ट बर्न्स वॉज अ लाइट वेट। In fact, there has been occasions where Burns Usman ke corner pe tha, and Usman Burns ke corner pe tha. Even there is a very famous photo, agar tum log search karoge, after one of Usman's wins, Gilbert Burns Usman ko aise kandhe pe bitha ke aise parade kar raha hai, with very so happy ki Usman has won his match. And they were like very good friends. You will find a lot of training footage, you will find them together, even unke kids ek dusre ko jante hain. There are videos, there is a very good channel called Anatomy of a Fighter. If you go and check Anatomy of UFC 258, you will find a lot of footage. One which I remember is Gilbert Burns' son talking to Kamaru Usman and them having a sort of a philosophical discussion about fights. And then there is Henry Hooft, who was the head coach for both Gilbert Burns and Kamaru Usman. He specifically has refused to corner either of them for this fight because he feels it won't be fair for the other one. And meanwhile, Usman decided to move to Denver, Colorado to train with Trevor Whitman. For those who don't know Trevor Whitman, he is the coach of Justin Gaethje, former champ Rose Namajunas, some more champions like Rashad Evans, Shane Carwin, etc. Just to add here, ये जो Trevor Whitman के साथ training Usman का चालू हुआ था, that was started at UFC 251 itself, जब actually Usman vs Burns होने वाला था. And then Burns को COVID हुआ था, and he had to drop out in 6 days notice or something. And eventually Jorge Masvidal, as a BMF, stepped up on 6 days notice. Just thoda sa aur perspective dene ke liye, like this was the time when sab log वैसे भी चाह रहे थे कि Masvidal versus Usman हो जाए, because Masvidal ने Ben Askren को 5 seconds में knockout किया था, and उसके बाद Nate Diaz को उसने almost 3 rounds dominate किया था. Third round के बाद match was called off because वो Nate के सर पे जो cut था, it was very deep. बट इवन इफ वो नहीं होता, 5 rounds भी जाता, तो Masvidal was clearly winning that fight. And that was for the BMF belt, which was a makeshift belt which they did for that event. Probably UFC ने कभी ऐसा किया नहीं है किसी इवेंट के लिए. So that was a very big deal at that time. A lot of things are happening. Everything turned out perfect. Masvidal got the chance. And a lot of people were supporting him. बहुत casual audience भी बढ़ गया था. I think that was top 2 or 3 pay-per-view of 2020. And obviously, there was a lot of hype. Bahut log keh rahe the, mostly casual side pe, ki Masvidal would knock out Usman. And there was a beef in between them. And generally, you should not mess with Masvidal, all those things. And to Masvidal's credit, he is a very accomplished striker. Probably one of the best kickboxers of welterweight division, and better in striking compared to Usman. And he managed to land some strikes, but Usman was very clear with his game plan. Starting say lekar end tak, he just out dominated Masvidal in grappling. Usne usko bahut clinch karke rakha cage ke side, bahut foot stomps mare, bahut sare clinch mein bhi डोमिनेट करके इसको स्ट्राइक किया, और ग्राउंड पे जब था तब तो ग्राउंड एंड पाउंड था ही, एंड ही गॉट अ यूनानिमस डिसीजन अगेंस्ट Masvidal. वेरी वन साइडेड था, मे बी 50-45 ऐसा कुछ था स्कोर, एंड दैट्स हाउ Masvidal हाइप ट्रेन वॉज स्टॉप्ड. एंड टू Masvidal's क्रेडिट, ही इज नॉट द ओनली गाय हु लॉस्ट टू Usman. Usman UFC में एक भी फाइट हारा नहीं है. इफ यू सी हिज रिकॉर्ड, यू विल सी नोटिस दैट वेरी क्विकली. एक लॉस उसके करियर में है, दैट इज आउटसाइड UFC, एंड UFC में आने के बाद से ही हैज नॉट लॉस्ट टू एनी वन.
Then there is a question here because still he has had a lot of fights. He fought, I think, about 9 times before getting the title shot. That's one thing which will be noticeable. So even though Uska defenses right now are only 2, the overall record tells you ki he's been dominant in the division for a long time. Somewhat like Khabib, even Usman ka striking itna acha nahi tha jab usne UFC mein start kiya tha, but he was a very very good grappler. Abhi ke liye you can consider him as one of the best grapplers. Probably he might also be number one grappler after Khabib. And like before beating Tyron Woodley for championship, he had also defeated Damian Maia, who's a veteran BJJ specialist of welterweight division. Just like Wonderboy striking में बहुत अच्छा है, Damian Maia grappling में excellent है. उसको उसने decision लेकर defeat किया, RDA को decision में defeat किया. मैं welterweight का storyline के हिसाब से बोलूँ, उस time पे Woodley was the champ, he had 3 title defenses तब तक. Wonderboy के साथ एक draw था, Wonderboy के साथ decision जीता था, Damian Maia को decision से हराया था, and Darren Till, one of the rising prospects बोल सकते हैं, अभी जैसे Paulo Costa था against Adesanya, Darren Till was similar way against Woodley, but even more hyped. उसका hype was so high, everyone was thinking कि Darren Till इसको हरा देगा आराम से, and then Woodley ने Darren Till को round 2 में जाके submit किया, using a Darce choke, and that's when Woodley won his black belt. He was very dominant, and मुझे याद है when I noticed this fight was going to happen, Usman versus Woodley, I had picked Woodley to win. मेरा podcast partner Arnav जो है, he also thought Woodley would win. In general सब लोगों को लग रहा था Woodley would, it would be another defense for Woodley. And then Usman, right from the start of the fight till the end of the fight, उसको ground पे dominate किया. And Woodley is a very very good wrestler. He's till that point he was the best wrestler in the division. And then Usman dominated him on the ground. Ek round, I remember round 4 ya kuch, striking pe aya. And even there Usman dominated Woodley. Even though he's not exactly considered a striker, at that point he looked like a very very good striker. He has a lot of power, and he rocked Woodley. And won a unanimous decision eventually. So Usman was termed as the champion. But problem in the story is, जब तक Usman को title shot मिला, एक और person था जो title shot के लिए deserving था. And that guy was Colby Covington. In fact, Woodley बहुत time तक injured था, बाहर था. तो UFC ने decide किया था कि Woodley जब तक वापस आए, Colby Covington versus RDA interim championship के लिए कर देते हैं. And Colby Covington ने RDA को बहुत बहुत dominantly हराया. And there was a clear plan कि okay, next Woodley and Covington is the no-brainer fight. In fact, Covington बहुत ज़्यादा hype किया था उस fight के लिए. वो time पे that was like a dream fight for fans. Because imagine it like this, ki Colby is like the guy you root against in UFC. He's the heel character, he's the villain, and he plays it perfectly. Usne Brazil mein jaake Brazilians ko, Brazil your dash dash. There's an interview right after beating Damian Maia. Story behind that interview was ki Brazil mein jab gaya tha, they were treating him very harshly. In general ब्राज़ील फैंस थोड़े से एजी होते हैं, ऐसा कहना है. जो फॉरेन से फाइटर्स आते हैं उनको थोड़ा सा रूडली एक्ट करते हैं, जस्ट बिफोर फाइट ऑल्सो बहुत ज़्यादा इंटिमिडेट करने की कोशिश करते हैं, सो दैट उनका ओपोनेंट अगर ब्राज़ीलियन हो, इन दिस केस Damian Maia था, थोड़ा सा मेंटली एटलीस्ट हेल्प मिले. बिकॉज जो भी फॉरेन का ओपोनेंट है वो थोड़ा सा डिस्ट्रैक्टेड रहेगा तो उसको हराना आसान होगा, समथिंग लाइक दैट. वेरी सिली. And Colby was like, उसने ब्राज़ील में luckily जो ट्रांसलेटर था उसको ट्रांसलेट करने नहीं दिया. He just said whatever he wanted to say in English and he left. बाद में लोग बहुत इरिटेट हुए. And that was the
almost you can say start of heel character Colby, and when he won the title, interim title, तो बहुत hype था ही, but somewhere उसका जो harsh, rude behavior था, it also hurt him. उसको title shot मिला ही नहीं. Woodley fought Maya, Woodley fought Tarantel. दोनों was after Colby won the interim title. And finally, when Usman won it, Colby had to still fight one more fight. He fought Lawler again. And that fight, if you go watch it, probably Max Holloway versus Calvin Kattar से पहले striking में इतना strikes land किया हुआ fight वही होगा. There's insane amount of strikes, number of takedowns. That was a showcase. And इतना dominant performance के बाद there was no denying कि Usman का next fight होना चाहिए Colby. It was almost symbolic to Tony versus Khabib because बहुत सारे reasons से like Tony को interim title मिला, then he got stripped, never got to fight for the title. Colby similar way interim title मिला, फिर for some reason कभी Woodley fight मिला ही नहीं. And then there was a dominant champ Khabib, यहाँ पे dominant champ Usman, who ended up dominating the previous champ in Woodley and Conor. उसके बाद career wise Usman is almost undefeated in UFC at least. And very interesting thing is Usman has lost to one guy named Jose Casares, and उसको Colby ने बहुत dominantly हराया था. Colby had lost to one guy named Warley Alves, जिसको Usman ने बहुत dominantly हराया था. इनफैक्ट जब इनका फाइट शेड्यूल हुआ, इट वॉज लाइक 15-1 रिकॉर्ड था दोनों का, एंड दैट्स लाइक द बेस्ट यू कैन आस्क. दो कंटेंडर्स एट देयर प्राइम दे आर फाइटिंग बिल्डअप, एंड थ्रू आउट द बिल्डअप जो भी था, दोनों बहुत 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 झगड़ा किया वर्बली, इवन फेस ऑफ्स में बहुत कुछ बोला. It was the best you can ask for in the division at that time. And unlike Tony Khabib, luckily, ye fight finally play out hua. And I think it's probably one of the best fights I have watched live ever. Even Dana White, abhi recently jab bol raha tha, he said ki uske career mein he's seen a lot of fights, but that's one of the best fights he can remember. In fact, ye fight abhi YouTube mein available hai. आई थिंक थोड़ा टाइम और रहेगा इवन आफ्टर द फाइट्स. अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो प्लीज़ गो एंड वॉच दिस फाइट. आई वुड हाईली रिकमेंड वॉचिंग दिस फाइट. बस इतना बैक एंड फोर्थ था फाइट में भी. फर्स्ट राउंड Colby जीता, सेकेंड राउंड Usman जीता, थर्ड राउंड Usman जीता. देर वॉज अ ग्रोइन स्ट्राइक, देर वॉज एन आई पोक, बहुत सारी चीज़ें हुए. बहुत कॉन्ट्रोवर्सी हुआ राउंड में, बट लास्ट में Usman broke his jaw in round 3, and Colby clearly says in commentary ki he broke my jaw, like my jaw is broken. And then even after that Colby wins round 4, and fir 5th round bhi Colby thoda edge out karta starting mein, but then Usman comes back and knocks him down 2 times, and clearly it would have been a 10-8 round. Usman would have won the fight or a draw, the way how whichever way you see it, but it doesn't go that side. 2 knockdowns ke baad jab ground and pound kar raha hota hai, the referee stops the fight. I think last minute of the fight, for 24 minutes ho chuka tha, 25th minute pe fight stop ho jata hai. Colby is also very angry ki fight kyun stop kiya, all those things. It's like the perfect fight you can imagine. Like how you can't imagine a better scenario for a fight to end. Fir obviously Usman ke side pe bahut zyada khush hote hain sab log. There are a lot of people who are very happy ki Colby, the villain character, finally got stopped. Uska jaw broke ho gaya. What a nice beautiful twist of fate. Jo zyada bakwas karta tha uska jaw break hua. All those things are there. But someday probably I would hope to see this fight again, the second part of it, because
दे आर वेरी वेरी गुड फाइटर्स एंड अभी भी आई थिंक कोलबी इज नंबर वन रैंक्ड इन द डिविजन. उसने रिसेंटली फाइनली वुडली के साथ फाइट किया एंड वुडली को बहुत डोमिनेंटली हराया. बट गुड थिंग अबाउट उस्मान एंड कोलबी इज बोथ आर रेस्लर्स नॉट सो गुड स्ट्राइकर्स एंड समवेयर दोनों का रेसलिंग थ्रेट इतना अच्छा था कि दे डिडंट गो टू रेसल इटसेल्फ दे वेंट ऑन स्ट्राइकिंग एंड इवन लाइक रिगार्डलेस ऑफ द रिजल्ट उस्मान क्लियरली ज़्यादा पावरफुल था कोलबी से स्ट्राइकिंग वाइज. उसका पावर ज़्यादा दिख रहा था. कोलबी का वॉल्यूम बहुत ज़्यादा था. नंबर ऑफ स्ट्राइक्स थ्रोन पर मिनट ज़्यादा था. एंड समवेयर एक क्वेश्चन था कि अच्छा स्ट्राइकर क्या करेगा उस्मान के साथ. मे बी ही विल डोमिनेट हिम. बट मास्वीडल को हरा के उस्मान ने उस क्वेश्चन को भी सॉल्व किया था काइंड ऑफ. इवन दो मोस्ट ऑफ इट वॉज ग्रैपलिंग बट उस्मान शोड कि अच्छे स्ट्राइकर के साथ वो ग्रैपल कर सकता है 25 मिनट्स तक टू विन अ डिसीजन. बट अभी जो ओपोनेंट है उस्मान का गिलबर्ट बर्न्स. देर आर अ लॉट ऑफ थिंग्स विच प्ले इन हीज एडवांटेज. वन ऑफ देम ऑब्वियसली क्योंकि वो उस्मान का टीममेट था इतने देर तक. उसको उस्मान के बहुत सारे ट्रिक्स पता है जो वो उसको काउंटर करने में यूज़ कर सकता है. एंड गिलबर्ट बर्न्स इज क्लियरली अ बेटर स्ट्राइकर दैन उस्मान इन जनरल. लाइक क्लियरली गिलबर्ट बर्न्स ने ज़्यादा लोगों को नॉकआउट किया इसके करियर में. एंड अगर उसका फाइटिंग स्टाइल देखोगे यू विल हैव एन आइडिया कि गिलबर्ट बर्न्स इज रिलेटिवली स्लाइटली मोर पावरफुल स्ट्राइकर दैन उस्मान. बट सरप्राइजिंगली गिलबर्ट बर्न्स का मेन जो एमएमए स्किल है दैट इज नॉट स्ट्राइकिंग. हिज बैकग्राउंड इज नॉट स्ट्राइकिंग. ही इज बेसिकली फ्रॉम अ ब्राज़ीलियन जिजुत्सु बैकग्राउंड एंड नॉट जस्ट ही इज नॉट जस्ट एनी अदर ग्रैपलर. ही इज अ 3-time वर्ल्ड चैम्पियन एंड अ वर्ल्ड कप गोल्ड मेडलिस्ट इन ब्राज़ीलियन जिजुत्सु. इन फैक्ट यू कैन ऑल्सो गो एंड चेक यूट्यूब में उसके बहुत सारे ग्रैपलिंग मैचेस लाइव दिखेंगे फ्री में. दैट प्लेज अ बिग फैक्टर बिकॉज मास्वीडल इवन तो उसका टेक डाउन डिफेंस स्लाइटली ओके था. ग्राउंड में जाने के बाद ही डिडंट हैव एनी सबमिशन अटेम्प्ट्स टू गिव. कोलबी कवेंगटन के साथ फाइट ग्राउंड पे गया ही नहीं था. बट गिलबर्ट बर्न्स अगर ग्राउंड पे गया ही इज वेरी डेंजरस. एंड इंसिडेंटली उस्मान का होल फाइटिंग स्टाइल रिवॉल्व्स अराउंड टेकिंग द फाइट टू ग्राउंड. आई डोंट थिंक उस्मान गिलबर्ट बर्न्स के साथ स्ट्राइक करने जाएगा बिकॉज अगर वो मेजरली स्ट्राइकिंग मैच हुआ तो आई थिंक गिलबर्ट बर्न्स उस्मान को ज़्यादा इजीली हरा पाएगा. द होल स्ट्रैटेजी हियर उस्मान के लिए वुड बी टू मिक्स इट अप लाइक ही सेड इन हिज रीसेंट इंटरव्यूज ऑल्सो कि स्ट्राइकिंग वाइज ठीक है आई मे नॉट बी गुड. ग्रैपलिंग वाइज ओके आई कैन डू दीज थिंग्स बट वैन आई मिक्स इट अप आई विल प्रोबेबली बी द बेस्ट इन द डिविजन. Somewhere he sold himself short. Right now many people think he is one of the best grapplers. But यहाँ पे I think एक जगह पे रुकना या एक position पे रुकना उस्मान के लिए थोड़ा भारी पड़ सकता है because Gilbert Burns can work off his back very nicely. In fact Gilbert Burns का अगर हम rise in welterweight का ही देखें specifically it started with the short notice fight. Like वो कभी ऐसे वेल्टरवेट में ही आना है करके सोच के नहीं आया था. उसने शॉर्ट नोटिस पे वेल्टरवेट का फाइट्स लिया. ही फॉट वेल्टरवेट्स ही वन अगेंस्ट देम एंड वेल्टरवेट में अब तक वो हारा नहीं है. इवेंचुअली ही फॉट डेमियन माया वो भी शॉर्ट नोटिस था. इनफैक्ट गिलबर्ट बर्न्स का कैरेक्टरिस्टिक ही ऐसा हो गया था कि अगर कोई फाइट में से एक फाइटर इंजर हो जाता है लास्ट मिनट में कैंसिल होता है देन गिलबर्ट बर्न्स इज ऑलवेज देयर to replace them if needed. And there was a phrase I know a guy जो हमेशा यूज़ करता था. अच्छा अभी कौन रिप्लेस करेगा तो गिलबर्ट बर्न्स रिप्लाई करता था I know a guy which is himself. And people also started appreciating him for it. In fact Tyron Woodley versus Leon Edwards was the main fight which was going to happen. Recently COVID की वजह से लियोन को ट्रैवलिंग परमिशंस नहीं मिला since he's not from US he's from UK. तो then Gilbert Burns was a short notice replacement and then he dominated Woodley. That is very surprising because Gilbert Burns as a wrestler as such nahi bol sakte the usse pehle. Wrestling use karta tha wo but the way he dominated Woodley, division 1 wrestler,
was very surprising. In fact, we can also argue ki out of the three fights, such as Usman, Gilbert Burns and Colby Covington ka, kisne Woodley ko sabse zyada hurt kiya? Probably would be Gilbert Burns. Of course, Colby stopped Woodley in the last round, but rib injury tha. But Gilbert Burns was actually rocking Woodley like multiple times during that fight. He himself ek bahut acha knockout artist hai, and usko aise hurt karna was something not imaginable at that time. Nobody thought ki Burns jeet sakta hai. Everyone thought Woodley ka return hoga. And one of the reasons Burns got this fight was because of beating Woodley that dominantly. Immediately usko number 1 pe rakha tha, and then now he's ranked number 2, I believe. If I have to predict this fight, obviously maine jaise bola, it's very complicated, it's very competitive. Dono striking mein अपना हिसाब रख सकते हैं, दोनों स्ट्रांग रह सकते हैं. एंड ग्रैपलिंग में जब जा रहा है, इवन दो उस्मान इज अ बेटर रेसलर, सबमिशंस वाइज गिल्बर्ट बर्न्स माइट बी मच बेटर इन जुजुत्सु. तो इफ इट गोज टू ग्राउंड, इमेजिन अ लॉट ऑफ सरप्राइज सस्पेंस, बिकॉज कुछ भी हो सकता है ग्राउंड पे. बट हैविंग सेड दैट, my pick for this fight would be Kamaru Usman. I think Usman has shown ki wo not just good striker or good grappler hai, wo situation ke hisab se dono kar sakta hai and dono ko acche se mix kar sakta hai. Uske last two defenses mein wo bahut clear ho chuka hai. He knows how to win, he knows how to dominate when winning. To somewhere, इवन दो गिल्बर्ट बर्न्स बहुत कम्पिटेटिव फाइट देगा, आई थिंक उस्मान स्लाइटली एज आउट कर सकता है. देर इज़ अ वेरी रियलिस्टिक पॉसिबिलिटी कि गिल्बर्ट बर्न्स उसको नॉकआउट कर दे इवेंचुअली, विच विल बी लाइक वेरी सरप्राइजिंग. बट अगर माई प्रेडिक्शन आई हैव टू से, आई थिंक दिस विल गो टू अ डिसीजन. दोनों बहुत कॉम्पिटिटिव होंगे, उस्मान स्लाइटली एज आउट करेगा फाइट को, जस्ट बिकॉज ऑफ दैट चैम्पियनशिप caliber, championship mentality, the fact that he's undefeated in UFC till now, and just pure willpower. I think Usman might edge it out. Ek thing to surely keh sakta hu ki ye fight bahut acha hone wala hai, bahut competitive rahega. Dono last mein obviously jo bhi differences ho, their teammates एंड वो टीममेट्स वाला इक्वेशन कहीं तो प्ले आउट करेगा. कोई क्या पता बीच में बहुत अच्छा पोजीशन में जाके उसको थोड़ा सा इफेक्ट हो, वो रिलेक्टेंट हो जाए, दूसरा वाला ज़्यादा डोमिनेट करने लग जाए, कुछ और इमोशंस आ जाए. देर इज़ अ वेरी इंटरेस्टिंग फाइट इन वेल्टरवेट डिवीजन जो सबको देखना है, विच इज़ कोल्बी कविंगटन वर्सेस मास्विडाल, बिकॉज वो दोनों फ्रेंड्स थे, टीममेट्स थे, एंड नाउ दे आर काइंड ऑफ राइवल्स, एक दूसरे को हेट करते हैं टाइप्स. ये बीफ जो है उस्मान और बर्न्स का, दैट इज ऑल्सो स्लोली बिल्डिंग इट आउट, बिकॉज उस्मान ने जब से ट्रेवर विटमैन के साथ ट्रेन करना चालू किया है, इज नाउ ऑलमोस्ट लेफ्ट सैनफर्ड MMA, एंड सैनफर्ड वाले सब कह रहे हैं कि प्रोबेबली बर्न्स उस्मान को हराएगा, उनके पास बहुत सारे ट्रिक्स हैं जो उस्मान के अगेंस्ट यूज करेंगे. एंड उस्मान ऑल्सो हैज अ चिप ऑन हिज शोल्डर की ये लोग जो कह रहे हैं इन सबको शट करना है अभी. एंड दोज डायनेमिक्स फाइट में कैसे निकलेंगे, आई वॉन्ट टू सी इट हैपनिंग, इट विल बी अमेजिंग. एंड मेनली ये कार्ड में दैट्स द मेन फाइट विच एवरीवन इज लुकिंग फॉरवर्ड टू. बट द कोमेन इवेंट जो है, इट्स अ वेरी वेरी इंटरेस्टिंग मैचअप, एलेक्सा ग्रासो वर्सेस मेसी बार्बर. दिस इज वन ऑफ दोज सिनेरियोस जहाँ पे आई लाइक बोथ फाइटर्स एंड आई एम रूटिंग फॉर बोथ ऑफ देम. Alexa Grasso, उसका रिकॉर्ड देखेंगे तो शी हैज़ अ लॉट ऑफ विन लॉस ऑल दोज थिंग्स, बट क्लियरली देर हैज़ बीन अ प्रोग्रेशन इन हर करियर. वो पहले स्ट्रॉवेट में फाइट करती थी, जहाँ पे विन एक हैदर क्लार्क के साथ विन था, फेलिस हरिक से हारी, रैंडा मार्कोस को हराया, टाटियाना सुआरेस, यू कैन कॉल हर खबीब ऑफ स्ट्रॉवेट डिविजन बिकॉज शी इज़ अनडिफीटेड एंड अ वेरी गुड प्रॉस्पेक्ट.
उससे हारी, देन कैरोलिना को बहुत डोमिनेंटली हराया, एंड देन कार्ला एस्पार्ज़ा के साथ, अगर मैं बोलूँ तो इट्स लाइक फर्स्ट टू राउंड्स कार्ला एस्पार्ज़ा काइंड ऑफ एज्ड इट आउट, थर्ड राउंड वेरी डोमिनेंटली एलेक्सा ग्रासो ने फाइट किया, बट देन ऑब्वियसली 3 राउंड फाइट था एंड इट वेंट टूवर्ड्स कार्ला एस्पार्ज़ा. नॉट अ रॉबरी बट मैनी पीपल थॉट कि जो एलेक्सा ग्रासो ने वो 1 राउंड में किया दैट वॉज मोर देन वॉट कार्ला एस्पार्ज़ा डिड फॉर द रेस्ट ऑफ द 2 राउंड्स. एंड देन एलेक्सा ग्रासो फाइनली मूव टू फ्लाईवेट डिविजन बिकॉज क्लियरली उसका बॉडी बहुत ट्रांसफॉर्म हुआ था ड्यूरिंग दिस प्रोसेस. एक फाइट भी उसका कैंसिल हुआ था जहाँ पे शी वॉज सपोज टू फाइट इन स्ट्रॉवेट, देन शी क्लियरली रियलाइज कि शी इज नो मोर स्ट्रॉवेट कंटेंडर, शी हैज़ टू मूव अप. शी वेंट टू फ्लाईवेट, शी फॉट जी योंग किम हु इज अ वेरी गुड प्रॉस्पेक्ट फ्रॉम चाइना एंड शी डोमिनेटेड द फाइट वेरी थोरोली. इनफैक्ट I think her best performances were her last 3. I can say there has been a very clear growth, jo generally indicate karta hai ki ek fighter prime pe aaya hai. And she's just 27 years old. So it's clear ki abhi tak she was just growing up in her career, and now somewhere she feels like she's reaching that stage where she'll reach her best potential. And she's very स्वीट पर्सन है सच, एंड अगर उसका इंटरव्यूज देखोगे या इन जनरल कुछ भी देखोगे शी इज़ वेरी पोलाइट वेरी डिसेंट, ऐसा लगता है नहीं कि ये कोई फाइटर होगी, एंड देन व्हेन शी फाइट शी इज़ दैट डेंजरस. एंड उसकी ओपोनेंट जो है मेसी बार्बर, शी इज़ इवन यंगर, शी इज़ 22 ईयर्स ओल्ड, एंड अगर उसका हाईलाइट बोले शी काइंड ऑफ लाइक मेड अ रेजोल्यूशन कि शी विल बीट जॉन जोन्स का रिकॉर्ड एंड बिकम द यंगेस्ट चैम्पियन इन द UFC, एंड दैट्स वॉट बेसिकली ब्रॉट आईबॉल्स टूअर्ड्स हर करियर, बिकॉज इन जनरल इस एज पे कोई ऐसा कहता नहीं, एंड शी हैज़ अ वेरी रियलिस्टिक चांस. और कुछ 300+ डेज है जिसके अंदर उसको वो चैम्पियनशिप जीतना होगा. दैट्स द रीज़न UFC ने उसको बहुत हाइप किया था. उसका लास्ट जो लॉस था दैट वॉज टू रॉक्सिन मदफरी, जहाँ पे इट्स आर्ग्यूड कि उसका फर्स्ट राउंड में ही लेग इंजरी हो गया, एंड देन फॉर मोस्ट ऑफ द राउंड्स वो ग्राउंड पे ही थी. शी वॉज ट्राइंग सम थिंग्स ऑन द ग्राउंड बट मदफरी इज़ वेरी गुड ऑन द ग्राउंड, तो शी लॉस्ट द डिसीजन एंड देन शी वॉज आउट फॉर अ लॉन्ग टाइम, एंड दिस इज़ अ रिटर्न फाइट. समवेयर हाइप मेसी बार्बर की तरफ है स्टिल, बिकॉज उसका रिकॉर्ड में लॉस सिर्फ एक है, दैट वॉज अर लास्ट लॉस, एंड अगर वो एलेक्सा ग्रासो को हराएगी शी ऑलरेडी हैज़ अ प्लान कि वो जोएन कैल्डरवुड को प्लान कर रही है कि फाइट करे. जोएन कैल्डरवुड राइट नाउ इज रैंक नंबर 6 राइट नाउ, एंड मेसी बार्बर अभी रैंक नंबर 10 है, एलेक्सा ग्रासो रैंक नंबर 15 है, ऑल्दो दैट्स डिबेटेबल. एंड somewhere that makes sense Macy Barber ka call out karna. Joanne Calderwood actually plan kar rahi hai to fight Valentina Shevchenko next, that was her original plan, maybe that will change a little, kuch na kuch karengi UFC. agar Macy ne Alexa Grasso ko haraya that would be somewhere making sense towards her goal ki usko Valentina ya any champion who will remain. It's not exactly 125 पे ही रहेगी, it might be 115 also. किसी एक चैम्पियन को उसको हराना है एंड बिकम अ यंगेस्ट चैम्पियन. बट इफ आई हैव टू प्रेडिक्ट दिस फाइट आई थिंक 22 इज स्टिल वे टू यंग, शी हैज़ अ लॉट ऑफ थिंग्स टू इम्प्रूव. मीन वाइल एलेक्सा ग्रासो लुक्स लाइक अ फाइटर हु इज जस्ट रीचिंग हर पीक और विल रीच हर पीक सून, तो आई वुड pick Alexa Grasso to win this. Maybe it will go towards a decision, but I think Alexa will do the necessary deeds to beat Macy Barber. Let's hope for a good fight. I hope Macy doesn't break, like 22 is still too young. Agar wo hari yahan pe bhi, she can still make a swing and come back.
let's hope for the best. Whichever way the fight goes, these are very exciting fighters. And do watch this fight. Apart from this, thode aur fights hain. Kelvin Gastelum has been on a 3-fight losing streak. And in general, that is not a good sign. But one of those was an interim fight against अभी का champion Israel Adesanya, जो Adesanya का career में one of the best fight है. Clearly वो year का fight of the year भी वही था. And even after being rocked so many times, Gastelum फिर भी वो fight में था. He gave it a very competitive shot. And since then he lost a 3-round fight to Darren Till, जो like ठीक था, मतलब इतना कुछ खास हुआ नहीं. Striking ही था mainly. And Darren Till से striking में हारना is understandable. And then जो next loss था was against Jack Hermanson, जो उस division में submission specialist है. उसके career में बहुत सारे first round submissions हैं. And Gastelum को भी उसने quickly first round में submit किया. That was a leg lock. And we can say कि in general that doesn't say much कि fighter कैसा है. Gastelum तो बहुत बहुत अच्छे माइंडसेट में लग रहा था उस फाइट के लिए, बट देन दिस थिंग्स हैपन. उसका ओपोनेंट जो है यन आइनिश, उसने रिसेंटली UFC 250 में जेराल्ड मीरशेट के साथ फाइट किया था एंड ही नॉक्ड हिम आउट इन राउंड वन. दैट्स अ वेरी गुड फाइट फॉर हिम. बट उससे पहले ही हैड अ 2-fight लूजिंग स्ट्रीक. दोनों डिसीजन था, सो इट्स नॉट लाइक उसका चिन चेक हुआ है ऐसा कुछ. बट ही लॉस्ट टू डेरेक ब्रंसन, लॉस्ट टू ओमारी अहमेदोव. एंड अगर मैं रैंकिंग वाइज भी देखूं, राइट नाउ केल्विन गैस्टेलम इज रैंक नंबर 9, इयान हाइनिश इज रैंक नंबर 15. एंड अगर मैं स्किल वाइज भी बोलूं, आई थिंक कि गैस्टेलम इज क्लियरली बेटर इन अ लॉट ऑफ फील्ड्स. बट दिस समय में आजकल बहुत देखा है रॉब फॉन्ट वर्सेस मार्लन मोराइस के लिए, हमने सेम बोला था कि रॉब फॉन्ट बिल्कुल डिजर्व नहीं करता वो फाइट, एंड देन रॉब फॉन्ट ने उसको फर्स्ट राउंड नॉकआउट किया. मार्विन वेटोरी जैक हरमैनसन में था, वेर आई सेड कि मार्विन वेटोरी के लिए थोड़ा सा जल्दी हो गया, एंड देन मार्विन वेटोरी बीट हिम. दिस इज नॉट न्यू. इयान हाइनिश विनिंग रेस पे है, तो देर इज अ चांस कि वो जीते. बट आई एम गोइंग टू पिक केल्विन गैस्टेलम. I think Kelvin Gastelum comeback करेगा. This will be a very good fight for him. Probably decision जाएगा, but Gastelum will show up. And if he shows up, division के लिए बहुत अच्छा है, because बहुत सारे fun fights हैं जो उसके लिए कर सकते हैं. अगर वो one of the contenders हुआ तो it will be very interesting to see how it goes. एक बहुत fight which people missed, Whittaker versus Gastelum होने वाला था title के लिए, फिर Whittaker का कुछ तो हेल्थ प्रॉब्लम हुआ एंड फाइट डे के दिन वो कैंसिल हुआ था. सो इफ वी एवर गेट टू सी विटेकर बिकम अ चैंपियन अगेन, देन विटेकर वर्सेस गैस्टेलम इज समथिंग आई वुड वांट टू सी समडे. सो रूटिंग फॉर गैस्टेलम, लेट्स सी हाउ इट गोस. उसके अलावा देर इज वन मोर फन फाइट टू वॉच फॉर, रिकी साइमन वर्सेस ब्रायन केलेहर. दोनों बहुत अच्छे फाइटर्स हैं. अभी रिकी साइमन का रिसेंट रिकॉर्ड्स वाइज, उसने रेबॉक को हराया था स्प्लिट डिसीजन से, एंड फिर एक और फाइटर था गेटानो पिरेलो, उसको सबमिट किया था, विच इज वेरी गुड. उससे पहले 2-fight लूजिंग स्ट्रीक था, बट दैट्स ओके. एंड उसका ओपोनेंट जो है ही ऑल्सो इज गुड डिसेंट. उसने हंटर एज्यूरे को नॉकआउट किया था, ओड ऑसबोर्न को सबमिट किया था, उसके लास्ट ओपोनेंट को भी सबमिट किया था रे रॉड्रिगेस, एंड उससे पहले एक डिसीजन हारा था. तो दोनों का रैंकिंग्स वाइज दे आर अनरैंक्ड राइट नाउ इन द डिविजन, एंड दे आर डिसेंट फाइटर्स. बट मेन थिंग अबाउट द फाइटर्स इज रिकी साइमन इज यू कैन कंपेयर विद क्ले गुइडा, डिएगो सैंचेस एट हिज प्राइम टाइम. रूथलेस फाइटर है, कंटिन्यूसली फेस के सामने रहता है, फाइट करते रहता है, डॉग फाइट बोलते हैं ना. ही इज अ फाइटर हु फाइट्स लाइक दैट, ऑलवेज इन योर फेस, प्रेशर डालते रहता है. एंड उसका ओपोनेंट जो है ब्रायन केलेहर, ही इज अ वेरी गुड सबमिशन आर्टिस्ट, नॉट एग्जैक्टली अ गुड स्ट्राइकर एज सच, बट ही इज ऑल्सो प्रेशर स्ट्राइकर. लाइक फर्स्ट राउंड पे शायद वो थोड़ा सा डैमेज खाता है, बट सेकेंड राउंड जब तक आता है ही ट्राई, ही हिज प्रेशर प्लेज आउट
वो ओपोनेंट को टायर आउट करता है एंड देन ही विंस. दैट्स वेरी वेरी इंटरेस्टिंग टू वॉच हाउ ही फाइट्स. एंड ये दोनों एक दूसरे को बहुत दिनों से ऐसे मैसेज कर रहे थे कि हम फाइट करते हैं. इट्स ऑलमोस्ट लाइक फ्रेंड्स हु आर डिसाइडिंग टू फाइट. एंड देर इज इट्स अ वेरी फन मैचअप. इंसिडेंटली ये पहले प्रीलिम्स में था बट एक फाइट कैंसिल हुआ तो इट गॉट मूव टू द मेन कार्ड. एंड आई वुड सजेस्ट कि वॉच दिस फाइट ऑल्सो. इट विल बी वेरी इंटरेस्टिंग टू सी. एंड ये कार्ड के लिए आई थिंक दीज आर द फाइट्स विच विल बी गुड टू वॉच. फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीक फॉर द कार्ड ऑफ डेरिक लिविस वर्सेस कर्टिस ब्लेड्स. होप यू एंजॉय दिस कार्ड एंड होप दीज फाइट्स प्ले आउट रियली वेल. आज के लिए बस इतना ही. मिलते हैं नेक्स्ट वीक. तब तक के लिए बाय.